हे गाइस, किचन कैबिनेट में जो कंटेनर्स होते हैं उनको हमें देखने में दिक्कत होती है कि पीछे क्या है कंटेनर में। तो इस तरीके से हम साइड कर करके हम पीछे वाला देखते हैं। तो उसका सॉल्यूशन मैंने ढूंढ लिया है। तो अभी घर पे कारपेंटर काम कर रहा था, तो मैंने इस तरीके की 3 स्टेप में रैक होती है वो मैंने बनवा ली है। और फ्रेंड्स, मैं अपनी किचन को अच्छे से ऑर्गेनाइज करने जा रही हूँ, तो टाइम टू टाइम मैं आपको अपडेट देती रहूँगी। तो मैं इस पर अब वाइट कलर करूँगी कि मैंने इस पे कलर कर लिया है और अब मैं इसको अपनी कैबिनेट में लगाने जा रही हूँ। ये इस तरीके की स्टेप रैक्स आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगी मीशो वगैरह पे, बट उसमें क्या होता है कि हमारे कैबिनेट का जो साइज़ है वो उसी साइज़ में मिल जाए, तो ये ज़रूरी नहीं है। तो ये देखिए, सभी कंटेनर्स आसानी से दिख रहे हैं। फ्रेंड्स, आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, और चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, किचन को कैसे ऑर्गेनाइज़ करें इस पर मैं वीडियो लाती रहूँगी, प्लीज़ आप चैनल पर बने रहिएगा।